الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة على أهلها مباد النبي سيد الخضر رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال ما من مسلم دعا الله سبحانه دعوة ليس فيها قطيعة رحم ولا اسم إلا أجابه. ارشاد فرماتے ہیں ابو سعید خدری رضی اللہ تعالی عنہ سرکار ختمی مرتبہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ارشاد فرماتے کہ ما من مسلم کوئی مسلمان ایسا نہیں کہ دعا اللہ کہ وہ دعا کرے اللہ سے سبحانہ دعوت کوئی خاص اپنی دعا مانگے ایسی دعا کہ لیسا فیہا قطیعت الرحم جس دعا میں اپنے کسی عزیز کی بد دعا شامل نہ ہو ولا اثم اور نہ کوئی ایسی دعا جس میں مانگنے والا خدا سے گناہ مانگ رہا اجابہ اللہ اللہ اس کی دعا قبول فرماتا ہے. اب دعا قبول فرمانے کے تین طریقے فرماتے ثلاث خصال احدا ثلاث خصال تین خصلتوں میں سے ایک اس کو لگی جاتی ہے اما ان یعجل دعوتا یا تو اس کی دعا خدا فوری قبول کر لیتا ہے وَإِمَّا أَن يُؤَخَّرْ لِآخِرَتِهِ یا اس دعا کو مؤخر کرتا ہے آخرت کے لیے وَإِمَّا أَن يَدْفَى عَنْهُ السُّوءَ یا اس دعا کے ذریعے خدا اس سے کسی برائی کو ٹال دیتا ہے. تو صحابہ نے اللہ کے رسول کی بارگاہ میں پھر یہ عرض کیا نکسر تو کیا ہم پھر بہت دعا مانگیں؟ فرمایا اکثرو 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 بہت دعا مانگو بہت دعا مانگو اور بہت دعا مانگو. اللہ کے حبیب کا فرمان تو آپ نے سن لیا کہ مسلمان کی دعا اگر اس میں قطع رحم نہ ہو کوئی گناہ کا شائبہ نہ ہو تو خدا اس کی دعا کو تین صورتحال میں سے کسی ایک صورتحال پر قرار دیتا ہے. یا تو اس کی دعا فوری طور پر قبول کر لیتا ہے یا اس کی دعا کو اس کی آخرت کے لیے ذخیرہ کر دیتا ہے یا اس کی دعا کو کسی برائی سے پریشانی سے نجات کے لیے ذریعہ قرار دیتا ہے. تو گویا خالی ہاتھ تو دعا مانگنے والا ہوتا ہی نہیں ہے. یہاں قبول ہو تو سبحان اللہ وہاں قبول ہو تو ماشاءاللہ اور اگر کسی برائی کو دور کرنے کا باعث بنے تو بہترین انداز ہے خدا کی عطا کا. تو ماہ مبارک رمضان دعا کا مہینہ اور خاص طور سے وقت افطار مانگی جانے والی دعا. اب ایک بحث ہے کہ دعا افطار سے پہلے مانگی جائے یا افطار کے بعد مانگی جائے. بعض ہمارے برادران اہل سنت کے علماء اس بات پہ تاکید کرتے ہیں بعد میں مانگی جائے. خوب دلیل کیا دیتے ہیں؟ دلیل دیتے ہیں نہیں قبلہ دلیل یہ دیتے ہیں کہ جناب جو آپ دعا پڑھ رہے ہیں اس میں سارے صیغے ماضی کے ہیں. اللہم لک صمت وبک آمنت میں بات کر رہا ہوں اس دعا کی ولک اسلمت
वाले का तवक्कल, सारे सीगे गए माजी के। रोजा रखा था, इस्लाम लाया, ईमान लाया, तवक्कुल किया, सब माजी के। तो ये इस दौर की कुछ ऐसी बातें हैं जो सोशल मीडिया पर आम मोमिनीन के लिए, मुस्लिमीन के लिए शायद मुतवज्जे करने वाली हो, लेकिन हकीकत हाल ये है कि बरादरान अहले सुन्नत के यहाँ भी और आपके यहाँ भी दुआ अफ्तार से पहले मांगना ही सुन्नत है, ना कि अफ्तार के बाद मांगना। अफ्तार से पहले दुआ मांगना, तो जो मुख्तसर दुआ है, सबसे मुख्तसर, बड़ी जल्दी है मुझे अफ्तार करने की, लंबी दुआ नहीं पढ़ सकता। लंबी दुआ भी है जो इंशाल्लाह हो सकता है मैं आपकी खिदमत में पेश करूं, कोई माहौल बनाया जाए इसका भी, लेकिन मुख्तसर दुआ अल्लाहुम्मा लका सुमतु व अला रिज़्क़िका अफ्तरतु व अलैका तवक्कलतु, ये दुआ सबसे मुख्तसर। इससे मुख्तसर भी दुआ है मगर वो लुक्मे के एतबार से, ना कि पूरे अफ्तार के एतबार से। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम या वासिअल मग़फ़िरते इग़फ़िरली, ये उससे भी दुआ मुख्तसर है मगर सिर्फ इस दुआ का सवाब। अजीब अंदाज है इस दुआ के हवाले से, शायद अब पढ़ते तो बहुत दिनों तक रहे हैं मगर इसके असरात पे गौर कीजिए। ये दुआ इमाम मौसी काज़िम अलैहिस्सलाम से मरवी है। ये दुआ जो आप पढ़ते हैं, अल्लाहुम्मा लका सुमतु, परवरदिगार मैंने आपके लिए रोजा रखा, वह अला रिश्ते का अफ्तर तो, और आपके दिए हुए रिश्ते अफ्तार करता हूँ, वह अलै का तवक्कल तो, और आप पर ही तवक्कुल करता हूं। इसके पढ़ने का सवाब यह है कि उस दिन जितने अफराद ने रोजा रखा होगा उन सब की तादाद के बराबर इस दुआ पढ़ने वाले को सवाब मिलेगा। अल्लाहु अकबर। आपने जुमला सुना, मैंने तर्जुमा किया है हदीस का, इस सवाब जो बयान किया गया, लेकिन गौर नहीं किया कि सब में कौन कौन शामिल है। आज अगर रोजा अफ्तार करने वालों में आयतुल सिस्तानी शामिल, आगाए इसाक फयाज शामिल है, शब्बीर बशीर साहब शामिल, बशीर नजफी शामिल है, आगे वहीद खुरासानी, आयतुल्ला खामेनाई, सब शामिल है। आप दुआ क्या मांग रहे हैं? कि जो दुआ हम पढ़ रहे हैं, तमाम रोजेदार जो आज अफ्तार करेंगे, और क्या ख्याल है कि आज जमाने का इमाम अफ्तार करेगा ना, उसके भी सवाब के एतबार से अगर रिवायत पे गौर किया जाए, जितने लोग अफ्तार करेंगे, किसी और का अफ्तार हो ना हो, लेकिन जो मासूम है, जो मासूम के गुलाम हैं, उनका अफ्तार तो बिल्कुल दुरुस्त होता है, सवाब रोजा में शामिल हो जाएंगे एक दुआ पढ़ने से। तो जाया मत कीजिए इस वक्त को जल्दबाजी में, इतना सारा तो आपने बर्दाश्त किया है, थोड़ा सा और सही, एक सेकंड, दो सेकंड, तीन सेकंड लगते हैं इस दुआ के पढ़ने में, सवाब बहुत ज्यादा है। अब आइए सवाब के साथ हम आते हैं मसाइल फिका पर, और मसाइल फिका में खुमस के मसाइल में पहली चीज कारोबार का मुनाफा, उसके बारे में मसाइल बयान किए जा रहे थे, और कल हमने 1751 तक बयान किया था, 52 आज बयान होगा, 1752। अगर किसी शख्स को किसी साल में मुनाफा न हो, 2023 में मुनाफा नहीं हुआ, तो क्या उस साल 2023 के जो अखराजात थे
क्या उसे 2024 के मुनाफे से माइनस कर सकता है? जवाब जी नहीं। क्या मतलब? 2024 का मुनाफा, इससे वही अखराजात माइनस होंगे जो 2024 के हैं। 2023 के अखराजात को ये माइनस करे अपने कैपिटल से, मुनाफे से नहीं, क्योंकि ये मुनाफा इस पर अब खुमस वाजिब होगा ये 2024 के हवाले से। 2023 का हिसाब अलग है, 2024 का हिसाब अलग। फिर देखें मसला, अगर किसी शख्स को किसी साल में मुनाफा ना हो तो वो इस साल के अखराजात को आइंदा साल के मुनाफे से माइनस या मिन्हा नहीं कर सकता। 1753, अगर किसी शख्स को साल के शुरू में मुनाफा ना हो, इब्तिदा के 6 महीने 3 महीने 4 महीने मुनाफा नहीं हुआ और उसने 4 महीने 6 महीने 3 महीने के जो अखराजात थे वो अपने सरमाए से खर्च किया, कैपिटल से, और साल के खत्म होने से पहले अब उसे मुनाफा हो गया, तो उसने जो कुछ सरमाए में से खर्च किया था उसे अपने इस मुनाफे में से माइनस करके अपने कैपिटल को वापस मुकम्मल कर सकता है, क्योंकि एक साल का ही मसला है। 2023 का मसला 24 में नहीं आ रहा, 2024 का ही मसला है कि शुरू के 3 महीने प्रॉफिट नहीं हुआ, खर्चा तो हुआ प्रॉफिट नहीं हुआ, तो ये खर्चा कहां से निकालेगा? ये निकालेगा अपने असले माल से। अब 3 महीने बाद प्रॉफिट हो गया साल के आखिर तक, तो अब जो प्रॉफिट हो गया तो खुमस निकालने से पहले वो अपने 3 महीने का जो खर्चा उसने निकाला था असले कैपिटल से पहले उसको माइनस करेगा, फिर जो पैसे बचेंगे उसे मुनाफा करार देगा और उससे खुमस निकालेगा। सवाल आखिर में याद रखिएगा, बस भूल मत जाइएगा। उसके बाद अगला मसला 1754, कहते हैं अगर सरमाए का कुछ हिस्सा तिजारत वगैरह में डूब जाए, सरमाए का, मुनाफे का नहीं, कैपिटल डूब जाए, तो जिस कदर सरमाया डूबा हुआ हो उस इंसान इतनी मिकदार में उस साल के प्रॉफिट से उसको माइनस कर सकता है। डूब गए 2 लाख रुपए, अब प्रॉफिट हुआ 5 लाख रुपए, तो खुमस 5 लाख पे निकालेगा 3 लाख पे का 3 लाख, 2 लाख जो हैं वो वापस करेगा जो उसने अपने असले सरमाए से खर्च कर दिए थे, तो प्रॉफिट 5 के बजाय 3 शुमार किया जाएगा। तो मसाइल सुनने में फायदा ही है, नुकसान नहीं है। उसके बाद मसला नंबर 1755, अगर किसी शख्स के माल में से सरमाए के अलावा कोई और चीज जाया हो जाए, एक एक कैपिटल सरमाया असले माल वो नहीं, उसके अलावा कोई और चीज जाया हो गई, अगर उसे उसी साल में उस चीज की जरूरत पड़ जाए तो उस साल के दौरान अपने मुनाफे से मुहैया कर सकता है। मसलन मोबाइल चोरी हो गया या मोबाइल खराब हो गया, अब ये मोबाइल इसका असले सरमाया नहीं था, इस्तेमाल की चीज जरूर है और ऐसी इस्तेमाल की चीज है, ये 2 मोबाइल हैं, एक आम इस्तेमाल के खास इस्तेमाल का, खास इस्तेमाल कभी कभी करता है, तो अगर इसी साल के दौरान इसको इसकी नीड है एक खरीदे तो खरीद ले और उसके रकम को अपने प्रॉफिट से माइनस करके और फिर खुम्स को अदा कर, यानी उससे अपने प्रॉफिट से खरीद ले खुम्स निकालने से पहले पहले और फिर इस मोबाइल पर अलग से खुम्स नहीं होगा। बात वाजे हो गई। उसके बाद अगला मसला
1756, अगर किसी शख्स को सारा साल कोई मुनाफा ना हो, ऐसा भी हो सकता। और कोविड ने हुआ, और कोविड के अलावा बहुत सारे आम अफराद के लिए साल में हो सकता कभी ऐसा हो जाए। अब ये अलग बात है कि मोमिन को होशियार होना चाहिए कि ऐसे कारोबार को उधर निगाह में रखे कि जो हालात के लिहाज से बदल रहे होते हैं। अगर किसी शख्स को सारा साल कोई मुनाफा ना हो और वो अपने खर्चात कर्ज लेके पूरा करे, तो वो ये नहीं कर सकता कि आइंदा सालों के मुनाफे से कर्ज की रकम को माइनस करे और उस आइंदा साल के मुनाफे का खुम्स अदा ना करे। तकरीबन पिछले दो मसले जो इससे पहले बयान हुआ वो मसला उसके तकरीबन जैसा मसला है, बस फर्क ये कि यहां अपने कैपिटल के बजाय इसने बाहर से कर्ज लिया है, बाहर से कर्ज लेकर अपने अखराजात को पूरा किया। तो अब ये नहीं कर सकता कि आइंदा सालों के प्रॉफिट से अपने इस कर्ज की रकम को माइनस करे और उसका खुमस अदा ना करे। लेकिन अगर साल के दौरान अपने अखराजात पूरे करने के लिए कर्ज ले और साल खत्म होने से पहले मुनाफा हासिल हो जाए, तो फिर इस साल के प्रॉफिट से इस साल में लिए गए कर्ज की रकम को माइनस कर सकता है। मसला साल का है, इस साल का कर्जा इस साल के प्रॉफिट से माइनस किया जाएगा। इसी तरह पहली सूरत में वो इस कर्ज को इसी साल के मुनाफे से अदा कर सकता है पिछले सूरत के एतबार से, और मुनाफे की इस मकदार से जो कर्ज में अदा कर दी जाएगी खुमस का कोई ताल्लुक नहीं होगा। उसके बाद आज की हद तक आखिरी मसला 1757। अगर कोई शख्स माल बढ़ाने की गर्ज से या ऐसी इमलाक खरीदने के लिए जिसकी इसे जरूरत न हो, माल बढ़ाना हो अपना कैपिटल असले सरमाया, या कोई ऐसी प्रॉपर्टी खरीदे जिसकी इसे जरूरत न हो और उसके लिए कर्ज ले, तो अगर वो इस साल के मुनाफे में से खुम्स अदा किए बगैर वो कर्जा अदा करे, तो साल गुजरने पर जरूरी है कि उस चीज का खुम्स भी अदा करे, क्योंकि ये जो इसने लिया था इसकी इसको जरूरत नहीं थी। माल बढ़ाना मुराद या प्रॉपर्टी अपने नाम पर जमा करना मुराद। तो अगर अब इसने मुनाफे में से ही खरीद लिया है, तो फिर जब साल मुकम्मल हो जाए तो जिस चीज को खरीदा था उसका खुमस अदा करेगा। सिवाय इस सूरत के कर्जे में लिया हुआ माल या उस माल से खरीदी गई चीज साल के दौरान ही खत्म हो जाए, बात ही खत्म हो, ये बचेगी तो इस पे खुम्स होगा, यानी वो प्रॉपर्टी आपके पास रहेगी तो खुम्स होगा। वो जो आपने माल बढ़ाने के लिए कर्जा लिया था वो माल रहा तो खुम्स होगा, लेकिन अगर साल के अंदर ही खत्म हो गया तो फिर इसका खुम्स से कोई ताल्लुक नहीं है। आपका सवाल क्या था? वो हमने जो बात बयान की थी उसको फिर समझा दिया जाए कि असली मौजू ये था कि सारा वो सरमाया अगर इंसान ने इस्तेमाल कर लिया जो मुखम्मस माल था, और अब जो उसके पास जमा हुआ है बिल्कुल नया माल है, तो नए माल का खुमस देना है,
लेकिन अगर कैपिटल वही वाला है तो उस पर दोबारा खुमस नहीं है। लेकिन चूंकि ये जो आपने वापस डाला है इसकी इजाजत आगा ने आपको दी है कि आप अगर डालेंगे, वो जो आपने निकाला क्यों था, निकाला था इस साल के खराजात के अतबार से, तो उसके लिए उस पर फिर खुम्स नहीं है जो आप इसको वापस लौटाएंगे अपने कैपिटल में। कोई और सवाल? जी जी पूछे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सवाल शायद आप तक पहुंच गया होगा। वो कह रहे हैं कि हालत कयाम में मोबाइल रखा था नीचे यानी मुसल्ले पर और बजने लगा, अब क्या मैं ये कर सकता हूं कि उसे उठाऊं झुक कर और उठा के उसे आवाज बंद करके, तो क्या ये मेरा झुकना हालत नमाज में? जवाब, ये झुकना हालत नमाज में शरअन जायज नहीं है, इसलिए कि या कयाम की शक्ल में रुकू वाला झुकना है या फिर सजदे वाला झुकना है। उसके अलावा कोई इंतहाई मजबूरी के आलम में अगर ऐसा किया जाए तो बाद में सजदे सहव किया जाएगा। तो कोशिश करें कि अपने मोबाइल को स्विच ऑफ कर दें या उसकी आवाज म्यूट कर दें। कोई और सवाल? रोजे की हालत में बदन में कोई कहीं दर्द हो तो क्रीम या स्प्रे लगाने की इजाजत है? बदन पर कहीं दर्द हो, तकलीफ हो तो आप लगा सकते हैं कोई ऐसी दवा जो दर्द को सुन कर देती हो। कोई और सवाल? सवाल खत्म हो गया, इसका मतलब है हम कामयाब हो गए। फिर मैं सवाल कर लूं आपसे? जी जी जी। सवाल किया गया है कि जो खुमस हम निकालते हैं उसका मसरफ क्या है, वो किसको दिया जा सकता है? वैसे तो अभी मसाइल बयान जब हो रहे हैं तो ये आखिर में बात आना ही है, लेकिन सवाल आ गया। तो खुमस का मसरफ, खुमस के दो हिस्से, एक को सहम इमाम कहते हैं और एक को सहम सादात कहते हैं। सहम इमाम का मतलब ये है अल्लाह रसूल और इमाम का हिस्सा, और अल्लाह रसूल इमाम का हिस्सा आज के जमाने गैबत में उन तमाम मराजे उज़्ज़ाम की तरफ के जो इमाम के फरमान के मुताबिक आज के ज़माने में मर्जे करार पाते हैं, ये उनकी तरफ पलटाया जाता है। अस्सलाम वालेकुम। कि अब सहम इमाम और नायब इमाम ये आप पलटाएंगे नायब इमाम की तरफ, यानी 50% जो है खुमस की रकम इसकी आप तकलीद करते हैं आलम समझकर, ये उसकी तरफ आप पलटाइए। बाकी 50% जो है वो सहम सादात है। अब यतीम मिस्कीन और गरीब ऐसे सादात जो मुस्तहिकीन में शामिल हो और ऐलानिया कोई ऐसा गुनाह ना करते हो जिसकी वजह से ये रकम के मुस्तहिक करार ना पाए, यानी बेपर्दा खातून या बेनमाजी ऐलानिया मर्द या दाढ़ी मोड़ने वाला कोई सैयद मर्द, जो ऐलानिया गुनहगार नहीं है, नंबर एक सैयद हैं, नंबर दो, नंबर तीन मुस्तहिक हैं, तो उनको दिया जाएगा। मगर इस तरीके से
कि अगर सबके सामने ये कहकर दीजिए ये आप मुस्तहिक हैं, ये रखें सैयद का हिस्सा, ये मुनासिब नहीं, बल्कि ऐसी शक्ल में दिया जाए इससे सादात की इज्जत भी अपने मकाम पर महफूज रहे। कोई और सवाल? ड्यूटी टाइम में खाके शिफा ना रख सकें तो किस चीज पे सजदा करना चाहिए? खाके शिफा सबसे अफजल है, वरना जमीन और जमीन से उगने वाली वो तमाम चीजें जो ना खाई जाती हैं ना पहनी जाती हैं, यानी दरख्त से निकलने वाले पत्ते, लकड़ी, मट्टी, पत्थर, कंकर, इन पे आप सजदा कर सकते हैं। हो गया, सलावात पढ़े मोहम्मद वाले। सवाल पूछ लिए और नाम पूछते पे मोमिनीन बाबा से बुलंद सलवात पढ़ के सफ़ों को दुरुस्त कर लें ताकि बाद में आने वालों को जहमत नहीं हो।